मजदूर को मजबूर ना बनाओ, वो परेशान है तभी तो आपके पास काम करने आया है। और आपके पास वो अपना पसीना बहाता, लेकिन जब शाम के वक्त आपसे पैसे मांगता तो आप उसे सुबह पे टाल देते हैं। क्या आपने उसके घर को देखा है कि जिन लोगों को घर में छोड़ करके आया और कह के आया कि शाम में आटा भी लाऊंगा, चीनी भी लाऊंगा, तुम्हारे खाने के लिए अच्छे पकवान भी लाऊंगा, आपने तो टाल दिया, मगर घर में जो बच्चे आह